वेलकम टू माय चैनल नेचुरल ब्यूटी हेल्थ केयर। मैं आप सबकी दोस्त सुरेंद्र। तो कैसे हो आप सब? आई होप आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हो, हर रोज़ मैं आपके लिए नए नए टॉपिक पर वीडियो लेकर आती रहती हूँ। तो प्लीज़ आप भी मेरा सपोर्ट कीजिएगा। तो आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है मेरे भाई और बहनों के लिए। तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम जानते हैं, हम सबको अपनी जो इम्यूनिटी है उसे बूस्ट रखना है, ठीक है। लेकिन कैसे? आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी कोई ड्रिंक बताऊंगी जैसे कि आप पीकर आपकी अपनी इम्यूनिटी को बूस्ट कर सकते हो। कुछ पाउडर बनाऊंगी होममेड, जो कि आप घर पर ही बना के उसे खा सकते हो। तो गाइस, इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आने वाला आपको, ठीक है। तो चलिए मेरे साथ देखते हैं आज की होम रेमेडी। तो आइए जानते हैं फ्रेंड्स, घर पर ही रहकर हम कैसे इम्यूनिटी बूस्ट पाउडर बना सकते हैं। इम्यूनिटी को बढ़ाना समय की आवश्यकता है। दुनिया भर में स्वास्थ्य विशेषज्ञों बार बार मजबूती इम्यूनिटी को महत्व पर जोर देते रहे हैं। हालांकि यह स्पष्ट है कि एक मजबूत इम्यूनिटी एक दिन में नहीं बना जा सकती। फ्रेंड्स, सिद्धि फक्की क्या है? सिद्धि फक्की इम्यूनिटी और ताकत बढ़ाने के लिए विभिन्न सूखे मेवों, बीजों के नट्स से बना एक मोटा पाउडर है। इसके अलावा इसकी प्रत्येक सामग्री विटामिन्स, खनिज, पोटाशियम, मैग्नीशियम आदि से भरपूर होती है और कुछ औषधि लाभ भी होते हैं जिनकी आपके शरीर को आवश्यकता होती है। यदि आपका सोच रहे हैं तो ऐसे कैसे बनाएं, तो आइए जानते हैं इसके बनाने का तरीका क्या है। आइए जानते हैं सिद्धि फक्की बनाने का तरीका। आसान और सरल फक्की रेसिपी सूखे मेवे, नट्स और सीड्स का एक एक्सीलेट सम्मेलन है। उदाहरण के तौर पे जैसे कि बादाम, पिस्ता, चरोली के बीज, हलीम के बीज, गोंद और खसखस, सूखे खजूर और बहुत कुछ। फिर इन्हें दरदरा या फिर पीसकर महीन पाउडर बना लें। रोज सुबह 1 चम्मच दूध या फिर पानी के साथ ले सकते हैं। फ्रेंड्स, जानते हैं कौन कौन सी सामग्री लगेगी हमको बनाने में। ये 1 से 4 चम्मच दालचीनी चाहिए, दालचीनी का पाउडर। 1 से 4 चम्मच लौंग का पाउडर। 1 से 4 चम्मच काली मिर्च का पाउडर। 1 से 4 चम्मच हल्दी। पाव टुकड़ा कद्दूकस किया हुआ अदरक। 1 से 1/4 चम्मच सौंठ का पाउडर। तो फ्रेंड्स, जो मैंने 1 से 4 बताया है आपको क्या करना है, 1 से 1/4 चम्मच इसका लेना है सब चीज़ों का। तो बनाने की विधि क्या है? सबसे पहले एक बर्तन में 1 कप पानी लेकर उबलने के लिए रख दें। इसमें हल्दी को छोड़कर सभी सामग्री डाल दें और अच्छी तरह से उबाल लें। जब तक पानी 3 से 4 पैन कम ना हो जाए तो इसको उबलने दें। जब उबले हुए काढ़े को कप या फिर कांच के गिलास में डाल दें। इसमें हल्दी पाउडर डालें, अच्छी तरह से मिलाएं। अब इसे गरम गरम पी जाएं और अपना इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत बनेगा। इम्यूनिटी बूस्ट ड्रिंक। घर पर ही बनाने जाने वाली इस हेल्दी ड्रिंक की मदद से बढ़ाएं इम्यूनिटी पावर। इम्यूनिटी बूस्ट ड्रिंक इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए हेल्दी डाइट्स के साथ साथ इम्यूनिटी बूस्ट ड्रिंक भी जरूरत पड़ सकती है। आयुर्वेद में यह इम्यूनिटी बूस्ट हेल्दी ड्रिंक की बात की गई है। इम्यूनिटी बूस्ट ड्रिंक शरीर का इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग बनाने के लिए कई प्रकार के स्वास्थ्य समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए इम्यूनिटी मजबूत होने पर शरीर को वायरल इन्फेक्शन से बचाया जा सकता है। सर्दी, खांसी और बुखार जैसी परेशानियों को मजबूत इम्यूनिटी वाले लोगों को हेल्दी परेशान नहीं करती है। कोरोना काल में इम्यूनिटी को स्ट्रांग बनाने की बात बार बार की गई है। इम्यूनिटी को बूस्ट करने के लिए हेल्दी डाइट के साथ साथ इम्यूनिटी बूस्ट ड्रिंक भी ज़रूरत है। आयुर्वेद में इम्यूनिटी बूस्ट हेल्दी ड्रिंक की बात की गई है, जो कि इम्यूनिटी को स्ट्रांग करने के लिए ड्रिंक्स के रूप में घर पर ही बनाई जा सकती है। आइए जानते हैं इसे बनाने की विधि। छुहारा और बादाम की ड्रिंक। छुहारा और बादाम ऐसे ड्राई फ्रूट हैं जिन्हें कि आम तौर पर घर पर ही बनने वाली किसी भी व्यंजन में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे लोग ड्राई फ्रूट के रूप में सूखा भी खाते हैं। रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए छुहारा और बादाम का सेवन काफ़ी फायदेमंद भी माना जाता है। बादाम और छुहारे को दूध में मिलाकर पीने से इम्यूनिटी को बूस्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट है चुकंदर, नींबू और गाजर का जूस। चुकंदर, नींबू और गाजर शरीर में
बहुत ही अच्छा होता है। इसका सेवन करने में शरीर में खून की कमी पूरी होती है, साथ ही साथ इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। वही नींबू पेट संबंधी बीमारियों को भी दूर करता है। नेक्स्ट, नींबू, काली मिर्च और हल्दी का गर्म पानी। गर्म पानी शरीर को विषैले पदार्थों को बाहर निकालने में मदद करता है, वही यह वजन को भी कंट्रोल रखता है। गर्म पानी में नींबू का रस, काली मिर्च का पाउडर और हल्दी मिलाकर पीने से भी शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट होती है। हल्दी वाला दूध एंटी स्पेलिट और एंटीबायोटिक गुणों से के लिए माना जाता है और दूध कैल्शियम का स्रोत होते हैं। साथ ही साथ शरीर में दिमाग के लिए अमृत के समान है। हालांकि जब दोनों के गुणों को मिलाकर दिया जाए तो यह मेल और बेहतर साबित होता है। ये शरीर की इम्यूनिटी बूस्ट करता है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर देना, चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अगर ऐसे ही वीडियो आप आगे भी देखना चाहते हो मेरे चैनल पे तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, साथ ही साथ ऑल के बटन को भी प्रेस कर देना ताकि सारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से आपके पास पहुँच सके। तो फ्रेंड्स, मैं मिलूँगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।